नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू ऑनलाइन हिस्ट्री सर्किल। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, टेस्ट सीरीज जैसे कि चल रही है आरआरबी एनटीपीसी के लिए, तो प्रीवियस ईयर्स के जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं हम वन लाइनर के फॉर्मेट में। आज ये नेक्स्ट वीडियो होगा जिसमें 100 क्वेश्चन आपको मिलेंगे नेक्स्ट। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों, और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अपने फ्रेंड्स के साथ ग्रुप में ज़रूर शेयर करें, और जो भी चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बेल बटन को आई प्रेस जरूर करें और उसमें ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि सारे नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सकें। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित में से किस उपकरण द्वारा उच्च चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने के लिए उसमें सेलोनाइड, परनेलिका और टोराइड के संयोजन का उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सिंक्रोट्रॉन। ऑप्शन यहाँ पे बी यहाँ पे सही होगा। आप यहाँ पर वन लाइनर के फॉर्मेट में इसको कंसीडर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आंसर जो है दे रखे हैं और सारे ये आंसर जो है ऑफिशियल आंसर की है। अगला क्वेश्चन है, यमुना नदी गंगा में कहाँ पर मिलती है? तो यमुना नदी गंगा में इलाहाबाद में मिलती है, जहाँ पर संगम होता है तीनों नदियों का, यमुना, गंगा, सरस्वती का। बिग बैंग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो जॉर्ज लेमेत्रे ने बिग बैंग सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कट अथवा चोट के स्थान पर कुछ समय के बाद थक्का अथवा कागलम लाल भूरे रंग का मैल जमा हो जाता है। भूरे रंग का मैल जैम तंतुओं का एक जाल होता है, वो किसका होता है, वो किसका बना होता है? तो फाइब्रिन्स का बना हुआ होता है, जो कि फिब्रिनोजन एक बीटा होता है उसके द्वारा बनता है। ये उसी के आधार पर फाइब्रिन्स इसका नाम पड़ा है। प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किस शासक द्वारा करवाया गया था? तो शाहजहां के द्वारा जामा मस्जिद का निर्माण कराया गया था। अगला क्वेश्चन है, बॉक्सिंग खेल का क्षेत्र कहलाता है, बॉक्सिंग खेल के क्षेत्र को रिंग कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक द्विबीजपत्री पत्ते की ऊपरी और निचली भातोचा के बीच पाया जाने वाला ऊतक क्या कहलाता है? तो उसको कहते हैं मेसोफिल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी है, मतलब मैक्सिमम कितनी हो सकती है, पूछा गया यहाँ पर। तो लोकसभा सदस्यों की संख्या 545 और राज्यसभा के सदस्यों की संख्या पूछी थी 250। भारत का संविधान कब क्रियान्वित हुआ था? तो ये हुआ था 26 जनवरी 1950 को, और 26 नवंबर 1949 को अंगीकृत हुआ था। अगला क्वेश्चन है, धारा घनत्व का एसआई मात्रक क्या है? तो इसका मात्रक है एम्पियर मीटर स्क्वायर। अगला क्वेश्चन है, हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? एमएस स्वामीनाथन, इनको हरित क्रांति के जनक के रूप में जाना जाता है, एमएस स्वामीनाथन। अगला क्वेश्चन है, चेन्नई के समुद्री बंदरगाह की भीड़ को कम करने के लिए किस बंदरगाह का निर्माण किया जा रहा है? तो ये एन्नोर का निर्माण किया जा रहा है, चेन्नई की समुद्री बंदरगाह की भीड़ को कम करने के लिए। एम.ए. चिदम्बरम स्टेडियम स्थित है, ये कहाँ पर स्थित है? चेन्नई में स्थित है ये। अगला क्वेश्चन, भारत का सबसे नया निर्मित राज्य कौन सा है? तो नया निर्मित राज्य है तेलंगाना, उस टाइम पे पूछा गया था। तो अभी जब जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो नए राज्य बनाए गए तो इसमें अब राज्यों की संख्या होगी 28 और केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या होगी 8। बांग्लादेश का राष्ट्रगान अमार सोनार बांग्ला की रचना किसने की थी? तो रविन्द्रनाथ टैगोर, इन्होंने की थी अमार सोनार बांग्ला की रचना। राष्ट्रीय योजनाओं के क्षेत्र में आधिकारिक प्रयोग चिन्हित है, ये है रूस की बोल्शेविक क्रांति से। इनमें से कौन सा पुरस्कार बीसीसीआई के वार्षिक पुरस्कारों में शामिल नहीं है? वार्षिक पुरस्कार अजलन शाह कप ये शामिल नहीं है।
इनमें से कौन सा शहर चालुक्यों की राजधानी थी? बादामी शहर था जो चालुक्यों की राजधानी हुआ करती थी। लोकसभा के सदस्य का कार्यकाल कितना वर्ष का होता है? तो इन लोकसभा सदस्यों का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है और राज्यसभा के सदस्यों का 6 वर्ष का होता है। लोकसभा ब्रिटिश हो सकती, भंग किया जा सकता है, राज्यसभा को कभी भंग नहीं किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली किस प्रकार का एक राज्य है? दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और केंद्र शासित प्रदेश है। पहला ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। अभिकारकों के संकेंद्रण के संदर्भ में अभिक्रिया के दर का प्रकाशन क्या कहलाता है? तो उसको कहते हैं दर संबंधी नियम। ऑप्शन यहाँ पे बी सही हो जाएगा। निम्न में से मवेशियों की किस नस्ल का उपयोग 2 उद्देश्यों के लिए होता है? तो ये है ओंगोल है। ऑप्शन यहाँ पे डी सही होगा। भारतीय फुटबॉल के इतिहास का स्वर्णिम युग किस काल को कहा जाता है? फुटबॉल के लिए स्वर्णिम युग रहा है 1951 से 1962 तक। किस भारतीय राज्य में सूती वस्त्र की मिलों की संख्या सबसे अधिक है? सबसे अधिक संख्या महाराष्ट्र में। प्रसिद्ध कढ़ाई की कला गोटा का संबंध किस राज्य से? गोटा का संबंध राजस्थान राज्य से है। दिल्ली के किस सुल्तान ने टका और जीतल सिक्कों को प्रचलित किया था? इल्तुतमिश ने टका और जीतल के सिक्कों को प्रचलित किया था। प्रसिद्ध रचना तूतीनामा किसके शासनकाल में रची गई थी? तो ये रची गई थी अकबर के शासनकाल में। किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा में परिवर्तन वस्तु पर किए गए कुल बल के बराबर होता है। ये कथन किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है कार्य ऊर्जा प्रमेय से। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संसद के दोनों सदनों में से स्पीकर द्वारा किस सदन की अध्यक्षता की जाती? तो स्पीकर के द्वारा लोकसभा की अध्यक्षता की जाती है। शारदीय विषुव किस तिथि को होता है? 22 या 23 सितंबर को। इसको शारदीय विषुव कहते हैं। हिंदुस्तानी संगीत की शैली ख्याल का अर्थ क्या होता है? ख्याल का अर्थ होता है कल्पना। इनमें से किस सदन के सदस्यों की आयु 25 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए? तो लोकसभा के लिए 25 वर्ष, राज्यसभा के लिए 30 वर्ष मिनिमम होनी चाहिए आयु। न्यूनतम समर्थन मूल्य किससे संबंधित है? तो ये कृषि उत्पादन से। ऑप्शन यहाँ पे बी सही होगा। कि स्मृति को यादगार बनाए रखने के लिए आधुनिक ओलंपिक मैराथन दौड़ शुरुआत की गई थी। तो किसकी स्मृति को यादगार बनाए रखने के लिए की गई थी? तो फेडिपिडीज। ऑप्शन यहाँ पे सी सही हो जाएगा। राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? अभी मैंने बताया था 250 और लोकसभा के लिए 545। इनमें से कौन सा एक गैसीय ग्रह है? तो बृहस्पति ग्रह हमारा गैसीय ग्रह है। यहाँ पे जमीन नहीं है, यहाँ पर गैस है पूरे ग्रह में। मानव विकास सूचकांक SDI में स्वास्थ्य घटक मापक जाता है जन्म के समय जीवन प्रत्याशा का। अगला क्वेश्चन, भारतीय शासन व्यवस्था में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी है? तो अभी तक तो 7 हुआ करती थी, लेकिन अब केंद्र शासित प्रदेश संख्या 8 हो गई है। और राज्यों की संख्या पहले 29 थी, लेकिन अब 28 हो गई है। निम्न विकल्पों में दिया गया कौन सा युग्म सम्मिलित है? यहाँ पे लाठी एक कर्नाटक से संबंधित है। नाभिकीय रिएक्टरों में निम्न में से कौन सा जल के पूर्ण विद्युत अवघटन से निर्मित होता है और एक नियंत्रक के रूप में उसे प्रयुक्त किया जाता है? तो भारी जल जो होता है उसको नियंत्रक के रूप में प्रयोग किया जाता है। निम्न में से कौन रंग की अशुद्धियों को अवशोषित कर घोल को रंगीन कर देता है? तो वो होता है एनिमल चारकोल। राजा रवि वर्मा का संबंध किस राज्य से है? तो केरल राज्य से संबंधित हैं ये। पृथ्वी की सबसे भारी परत को क्या कहते हैं? भारी परत को कहते हैं भूप्रपर्टी। सबसे भारी परत पर सबसे ज़्यादा तत्व कौन सा पाया जाता है? तो पाया जाता है ऑक्सीजन। पौधों में अंडाशय के भीतर अंडाणुओं की व्यवस्था को क्या कहा जाता है? अंडाणुओं की व्यवस्था कहा जाता है अपरान्यास। ऑप्शन यहाँ पे बी सही होगा। WTO के अनुसार वस्तु एवं सेवाओं, पूंजी एवं श्रम शक्ति का देश की सीमाओं के पार अप्रबंधित आवाजाही के द्वारा पूरे विश्व में अर्थव्यवस्था की गति क्या कहलाती है? तो उसको कहते हैं वैश्वीकरण।
भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को किस संशोधन के द्वारा जोड़ा गया? तो मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया 42वें संविधान संशोधन के द्वारा, स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा। ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एफसीआई समय समय पर खुले बाजार में पूर्व निर्धारित कीमतों पर गेहूं की बिक्री का कार्य कर रहा है। ये क्या कहते हैं? इसको खुली बाजार बिक्री योजना इसको कहते हैं। भारत में कच्चे सिल्क का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है यहाँ पर कर्नाटक। कच्चे सिल्क के लिए तुगलकाबाद शहर की स्थापना किसने की थी? तुगलकाबाद शहर की स्थापना की थी गयासुद्दीन तुगलक ने। कई बार क्वेश्चन में पूछा गया है। 3 जून 1947 योजना की घोषणा किस गवर्नर जनरल ने की थी? तो की थी लॉर्ड माउंटबेटन ने। तो यहाँ पे पहले सेट के 50 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अगले सेट के तो दोस्तों यहाँ पे पहले एक सेट के 50 क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अब यहाँ पे सेकंड सेट के 50 क्वेश्चन और देखेंगे। 11 जनवरी 2019 को RPFSI में पूछे हुए क्वेश्चन नहीं है। इनमें से किसने प्रसिद्ध महाकाव्य किराता जुर्नियम लिखा था? ये भरावी हैं, उन्होंने लिखा था ये। तो देखिए किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कितने टफ क्वेश्चन है। सोमदेव देववर्मन का संबंध किस खेल से? इनका संबंध टेनिस से है। निम्न में से लोहे और इस्पात के कारखाने किस क्षेत्र में सर्वाधिक हैं? तो ये कारखाने सर्वाधिक हैं छोटा नागपुर पठार में। संक्रमित कोशिकाओं से अन्य गैर संक्रमित कोशिकाओं की रक्षा के लिए संक्रमित कोशिकाएं कौन से प्रोटीन का स्रावित करती हैं? तो ये करती हैं इंटरफेरॉन का। राष्ट्रसभा के सदस्यों के निर्वाचन का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया? तो लिया गया दक्षिण अफ्रीका के संविधान से। समर यूथ ओलंपिक 2018 की मेजबानी किस देश ने की थी? तो ये की थी अर्जेंटीना ने। गंगा एक्शन प्लान की शुरुआत किस वर्ष की गई? इसकी शुरुआत की गई 1986 में। मद्रास राज्य का नाम बदलकर तमिलनाडु किस वर्ष किया गया? तो ये किया गया था 1969 में, 1969 में। खिलजी वंश का संस्थापक कौन था? तो जलालुद्दीन खिलजी खिलजी वंश के संस्थापक थे। परागकणों की वह परत पर एक्सिन की बनी होती है जो एक अत्यधिक प्रतिरोधी कार्बनिक पदार्थ है। तो किसकी बनी होती है? ये बनी होती है स्पेरोपोलिन की। किस सरकारी आयोग की रिपोर्ट के आधार पर भाषाई आधार पर आंध्र प्रदेश के निर्माण के पश्चात अन्य क्षेत्रों में भी इसके आधार पर विभाजन की मांग बढ़ गई थी? तो फजल अली आयोग। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। फजल अली आयोग आपको याद रखना है। चिपको आंदोलन किसके विरुद्ध चलाया गया था? तो चिपको आंदोलन चलाया गया था वनों की कटाई के विरुद्ध सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा। कुतुबुद्दीन ऐबक की मौत कौन सा खेल खेलते समय हुई थी? तो उसकी मौत हो गई थी चौगान का खेल खेलते समय। सबसे गहरा भूबद्ध और सबसे व्यस्त बंदरगाह निम्न में से कौन सा है? तो वो बंदरगाह है विशाखापट्टनम। दिल्ली के किस सुल्तान को उसके शासन के दौरान साहसिक फैसले लेने के लिए जाना जाता था? मोहम्मद बिन तुगलक को। ऑप्शन पे पहला सही होगा। भारत में जीडीपी का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? जीडीपी का निर्धारण किया जाता है केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा। इनमें से कौन सा एक मंदी के कारण दिखने वाला लक्षण नहीं है? तो वो है मुद्रास्फीति में उछाल। मंदिरों के स्थापत्य में गोपुरम का क्या अर्थ है? गोपुरम का अर्थ होता है द्वार। सामान्य कानूनी अधिकारियों के लिए आदेश जारी करने की शक्ति किस न्यायालय के पास होती है? तो होती है उच्च न्यायालय के पास। ऑप्शन सी सही होगा। इनमें से कौन सा रेगिस्तान दक्षिणी अमेरिका में स्थित है? तो दक्षिणी अमेरिका में स्थित है पेंटागोनियन मरुस्थल। लंबी दूरियों के मापन के लिए किस मापन विधि का प्रयोग किया जाता है? तो समानांतर विधि का प्रयोग किया जाता है यहाँ पर। 2002 में किस संविधान संशोधन द्वारा शिक्षा को मूल अधिकारों में शामिल किया गया था? तो 86वें संविधान संशोधन के द्वारा शामिल किया गया था।
6 से 14 वर्ष के बच्चों को अनिवार्य शिक्षा के लिए इसमें प्रावधान रखा गया था 2002 में। निम्न में से अंतिम ऋणदाता कौन होता है? तो अंतिम ऋणदाता होता है भारतीय रिजर्व बैंक। विजयालय जो चोल वंश का संस्थापक था, पहले सामंत कहाँ का था? पल्लवों का सामंत था ये विजयालय, जिसने चोल वंश की स्थापना की थी। मृदा संरक्षण किस विधि के द्वारा रेत के टीलों के निर्माण और रेगिस्तान के स्थिरीकरण में योगदान करता है? तो ये करता है छायादार कृषि। स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? पहला गवर्नर जनरल था लॉर्ड माउंटबेटन। और पहला अगर वायसराय पूछा जाता तो कैनिंग पहला वायसराय हुआ था। 1 जनवरी 2015 को निम्न में से किस सरकारी निकाय का नाम बदलकर नीति आयोग कर दिया गया था? तो ये योजना आयोग का नाम बदलकर नीति आयोग कर दिया गया था। दिए गए किन्हीं दो माध्यमों में एक माध्यम का आपतित कोण दूसरे माध्यम के अपवर्तित कोण के बराबर हो 90 डिग्री होने का उसको क्या बोलते हैं? क्रांतिक कोण उसको बोलते हैं। निम्न विकल्पों में से कौन सा औसत वर्ग से संबंधित नहीं है? तो वो है स्कीट, ऑप्शन डी सही होगा इसमें। मरले डार्लिंग नदी बेसिन निम्न में से किस देश में स्थित है? तो मरले डार्लिंग स्थित है ये ऑस्ट्रेलिया में। सुगमित डिकोटोन बेंजीक्यूनोन के निर्माण के लिए फिनाल किस अम्ल के साथ ऑक्सीकृत होता है? तो होता है क्रोमिक अम्ल के साथ। यूरोप का सबसे बड़ा बंदरगाह निम्न में से कौन सा है? सबसे बड़ा बंदरगाह यूरोप का है रोटरडैम का बंदरगाह। मिथिला चित्रकला के लिए इनमें से कौन सा एक क्षेत्र प्रसिद्ध है? मिथिला चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है बिहार। मध्यकालीन भारत में दीवाने अर्ज किसे कहा जाता था? दीवाने अर्ज बोला जाता था सैन्य विभाग को। भारतीय खेलों का मक्का के रूप में किस संस्थान को जाना जाता है? तो नेताजी सुभाष नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट पटियाला, इसको जाना जाता है भारतीय खेलों का मक्का के रूप में। बाल्क लाइन शब्द का संबंध किस खेल से? ये संबंध है कबड्डी से। HVJ गैस पाइपलाइन निम्न में से किस राज्य से होकर गुजरती? तो ये गुजरती है मध्य प्रदेश से। पुरुष बास्केटबॉल को पहली बार ओलंपिक में कब शामिल किया गया था? शामिल किया गया था 1936 में, 1936 में। सिपाही विद्रोह किस वर्ष हुआ था? सिपाही विद्रोह हुआ था 1857 को। 1857 की क्रांति को ही सिपाही विद्रोह कहा जाता है और ये मेरठ से स्टार्ट हुआ था। मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष के संशोधन के नियम की गई थी। तो 61वें संविधान संशोधन के द्वारा 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी आयु मताधिकार के लिए। अल्पसंख्यकों को किस अनुच्छेद के अंतर्गत शिक्षण संस्थान खोलने और उनके प्रशासन को संभालने की अधिकार दिए गए हैं? तो अनुच्छेद 30 के अंतर्गत। भारत का आधिकारिक आवास मूल्य सूचकांक HPI किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है? तो ये किया जाता है राष्ट्रीय आवास बैंक के द्वारा। चंद्रगुप्त मौर्य किसकी मदद से नंद को पराजित करने में सफल हुए थे? तो चाणक्य की मदद से उन्होंने घनानंद को पराजित किया था और मौर्य वंश की स्थापना की थी। विभव स्थिरक स्टेबलाइजर के रूप में किस डायोड का उपयोग व्यापक रूप से किया जाता है? उसको बोलते हैं जेनर डायोड। वेनेजुएला के घास के मैदानों को और किस रूप में जाना जाता है? तो उसको बोलते हैं लोनास। नीलांबर सौगान को हाल ही में भौगोलिक उपदर्शन GI टैग प्रदान किया गया। ये वृक्ष इनमें से किस राज्य में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है केरल में, नीलांबर सौगान। इनमें से कौन सी भारतीय संविधान की नवीन विशेषता है? नवीन विशेषता राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। और ये कहाँ से लिए गए? आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं ये। अनियमित प्रतिरोध के मापन के लिए इनमें से किस परिपथ का उपयोग किया जाता है? तो किया जाता है व्हीटस्टोन ब्रिज का। इनमें से कौन सा अंग आयनों को नियंत्रित कर रक्त प्लाज्मा को अत्यधिक अम्लीय अथवा क्षारीय होने से बचाता है? तो ये वक्र किडनी। इनमें से किस तत्व में धात्विक और अधात्विक दोनों विशेषताएं पाई जाती हैं?
उसको बोलते हैं मेट लाइट। तो दोस्तों यहाँ पर हमने 100 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए 2 सेट को मिलाकर। इसी तरीके से आपको 100 क्वेश्चंस के सेट के वीडियो मिलते रहेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें सारे स्टूडेंट्स। और अगर आपके कुछ सुझाव हैं वीडियो से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। थैंक यू। और एक बात और, अगर आप करंट अफेयर्स देखना चाहते हैं तो मेरी वेबसाइट पर जा सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। onlinestudysircle.info के नाम से। थैंक यू।